Audio Jungle. नाम बताएं। जी, मेरा नाम कमर मेहदी है। मैं कड़ियनवाला से आया हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 50-60% मुझे आराम आ गया। जी, आज हमारे पास एक पेशेंट हैं जो कि मेरे पास गर्दन दर्द के साथ आए। गर्दन में और कंधे में पेन था, तो अभी हम इनका इंटरव्यू करते हैं। इनको हमने ट्रीटमेंट सेशन दिया है और इनसे पूछते हैं कि क्या जो है ना रिज़ल्ट आया इस ट्रीटमेंट में। तो आप बताइएगा, अपना नाम बताएं। जी, मेरा नाम कमर मेहदी है। मैं कड़ियनवाला से आया हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले से थोड़ा बेहतर है। तकरीबन 50-60% मुझे आराम आ गया। 50 से 60% ये सिंगल सेशन में। सिंगल सेशन। चलें, माशाल्लाह, हम इंशाल्लाह इसको बेहतर करेंगे। जी, इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।